لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين فاطر السماوات والأرضين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد. نماز گزاران عزیز، سلسلہ بحث تفسیر نماز ہے، اس کے تحت میں قرآت پر گفتگو ہو رہی ہے. کل سورہ حمد کی آیت نمبر 4 یعنی ماری کے یوم الدین پر مختصر سی گفتگو کیا تھا. مالک یوم الدین یعنی روز جزا کا مالک، جس دن خداوند عالم تمام بندوں سے حساب لے گا. تو بس ایک نقطہ اس کے ذیل میں عرض کر دوں، پھر اگلی آیت کے اوپر انشاءاللہ روشنی ڈالیں گے کہ روز جزا کا مالک یعنی ایک ہی دن میں سب کا حساب لے گا. تو کسی نے چھٹے امام سے سوال کیا کہ اے فرزند رسول، یہ کیسے ممکن ہے کہ خدا بند عالم اتنے سارے انسانوں کا ایک ہی دن میں حساب لے؟ نہ آپ دنیا میں دیکھیں، کوئی بھی چیز تقسیم ہوتی ہے ایک ملک کی، تو پہلے شہروں میں جاتا ہے، پھر ٹاؤن میں جاتا ہے، پھر گاؤں دیہات تک پہنچتا ہے. ایک چیز ہے نا معمولی سی، کوئی بھی پہنچنی ہے تو ہفتے لگ جاتے ہیں، مہینے لگ جاتے ہیں. تو سوال کیا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ اتنی ساری مخلوقات ہے نا جو مر چکے ہیں، وہ بھی جو سارے قبر سے اٹھائے جائیں گے، سب ایک دن میں کیسے ممکن ہے؟ تو چھٹے امام نے جواب دیا کہ ویسے ہی ممکن ہے جیسے خدا بند عالم ایک دن میں سب کی روزی دیتا ہے. ایک ہی دن میں سب کی روزی خدا بند عالم دیتا ہے، تو جب روزی دے سکتا ہے تو وہ حساب بھی لے سکتا ہے، اور وہ سریع الحساب ہے، بہت تیز بہت جلد ہی حساب لے لے گا. تو بہرحال کچھ سوالات امام سے کیے گئے، چھٹے امام سے، حالانکہ ہمارے موضوع سے مرتبط نہیں ہے، لیکن اس کا جان لینا فائدہ مند ہے. تو ایسے ہی کسی نے امام سے سوال کیا کہ اے مولا، کیسے پتہ چلے کہ ہماری کمائی حلال ہے یا حرام؟ یہ بھی تو ایک کوئی نسخہ ہونا چاہیے ہے نا. بیماری کے علاج کے لیے مختلف ذریعے ہوتے ہیں ہے نا، کبھی ڈی این اے سے ٹیسٹ کیا جاتا ہے، کبھی سی ٹی اسکیننگ، پتہ چل جاتا ہے کہ کون کیسے بیمار ہے. تو ہماری کمائی جو ہم محنت کر رہے ہیں یا جیسے بھی درآمد ہم حاصل کر رہے ہیں، وہ حلال ہے یا حرام کیسے پتہ چلے؟ تو چھٹے امام نے جواب دیا کہ کمانے کے بعد یہ دیکھو کہ تم خرچ کہاں پر کر رہے ہو ہے نا. اگر حرام ہی میں خرچ کر رہے ہو تو سمجھ جاؤ کہ تمہارا پیسہ بھی حرام ہے، شبہناک ہے نا. اور اگر صحیح راستے پر خرچ ہو رہا ہے کہ جہاں پر خرچ ہونا چاہیے، تو سمجھ جاؤ کہ وہ پیسہ تمہارا حلال ہے. پھر ایک اور سوال ہے، اس سے پہلے بھی شاید آپ سن چکے ہیں، سوال کیا گیا کہ اے مولا، یہ کیسے پتا چلے کہ ہماری نماز قبول ہوئی ہے؟ نماز ہم پڑھتے جا رہے ہیں، مستحب نماز، واجب نماز، نافلے کی نماز، شب کی نماز، مختلف نمازیں ہم پڑھتے چلے جا رہے ہیں، کیسے پتا چلے کہ ہماری نماز قبول ہوئی ہے؟ تو یہ بھی ایک مہم سوال ہے. امام نے کہا اگر تم چاہتے ہو کہ یہ پتہ لگاؤ کہ کیسے تمہاری نماز قبول ہوئی ہے، تو دیکھو صبح نماز کے بعد ظہر کی نماز تک تم سے کوئی گناہ نہیں ہوتا، تو سمجھ جاؤ کہ تمہاری نماز قبول ہوئی ہے. کیوں؟ قرآن کا یہ کہنا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز کیا ہے؟ تمہیں برائیوں سے روکتی ہے. تو وہی نماز قابل قبول ہے جو انسان کو برائیوں سے روکے. بہرحال اگلی آیت یعنی آیت نمبر 5 سورہ حمد کی، ایاک نعبد و ایاک نستعین.
आम तौर से इसका तर्जुमा किया जाता है कि हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद चाहते हैं। नुसरत और यारी खुदा ही से तलब की जाती है। अगर हम अरबी ग्रामर के एतबार से इसे देखेंगे तो इया का नाबुदो असल होना चाहिए था नाबुदो इया का, यानी हम इबादत करते हैं तेरी, सही। लेकिन यहाँ पर इया का मफ़ूल है, ये मुकद्दम हुआ है नाबुदो पर। अरबी का कायदा यह है कि पहले फेल फिर फाइल फिर मफ़ूल आता है, लेकिन यहाँ पर पहले ही मफ़ूल आ गया। तो इसका फायदा यह है अरबी ग्रामर के एतबार से कि यह हसर के माना में दलालत करता है, यानी जो हम कहते हैं सिर्फ और सिर्फ, है ना, जैसे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, तो ये उसके लिए उसका ये फायदा देता है। या का नाबुदो यानी हम इबादत करते हैं सिर्फ और सिर्फ तेरी। अगर हम ये कहते हैं नाबुदो इया का, हम तेरी इबादत करते हैं, तो साथ मुमकिन था कि दूसरों को भी इबादत करते हैं, खुदा की भी इबादत करते हैं। लेकिन पहले इया का नाबुदो आया है तो इसका मतलब हम किसी और की इबादत नहीं करते हैं, सिर्फ और सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं। और फिर इया का नस्ताइन, तुझ ही से हम मदद चाहते हैं। तो जाहिर सी बात है कि पहले इंसान को बंदा बनना पड़ेगा, बंदगी करनी पड़ेगी, फिर जाके खुदा से मदद मांगनी होगी। जो खुदा का बंदा ही नहीं होगा वो खुदा से मदद क्या मांगेगा। तो पहले इंसान को बंदगी का एतराफ होना चाहिए, बंदगी का इजहार करना चाहिए, तब जाके मदद मांगने के लायक इंसान बनता है। उस्ताद हुसैन अंसारियान ने इसके ज़ैल में एक दो बातें बहुत ही अच्छी उन्होंने बयान की हैं कि इसलिए नमाजी को खुदा से मदद मांगनी चाहिए। वइया का नस्ताइन, जो कहा गया कि परवरदिगार हम तुझ ही से मदद चाहते हैं, इसलिए कि बग़ैर खुदा की मदद और नुसरत के बंदगी की रुकावटों को इंसान दूर नहीं कर सकता। जो मवाने, जो मुश्किलात इबादत के दौरान पेश आते हैं उसे वो बरतरफ नहीं कर सकता। और वैसे भी इंसान नातवान है, आजिज है, मानवी एतबार से भी, मादी एतबार से भी। मादी एतबार से इंसान को मौसम इबादतों से रोक देता है। बहुत सर्दी आ जाती है तो लोग मस्जिद मस्जिद का रास्ता खोल जाते हैं, बहुत गर्मी भी आ जाती है तब भी लोग मस्जिद का रास्ता भूल जाते हैं, इतनी गर्मी में इतनी दूर कैसे जाया जाए। और मानवीय एतबार से भी कमज़ोर है, एक एक छोटी सी छोटी चीज़, हमारा छोटा सा पर्सनल इख्तलाफ भी हमें नमाजों से रोक देता है। हम फुला इमाम जमात के पीछे नमाज नहीं पढ़ेंगे, फुला मुअज्जिन अजान सही नहीं देते, मैं मिसाल दे रहा हूँ। हम जाके क्या फ़ायदा, जब अजान ही सही नहीं है तो हम क्यों मस्जिद में जाए। मुख्तलिफ चीज़ें, और हत्ता यहाँ तक हमारा ये है कि वो मस्जिद में आता है तो हम मस्जिद में नहीं आते, या हम आते हैं तो उनको नहीं आना चाहिए। ये छोटी छोटी बातों को लेकर इंसान इबादत से खुद को महरूम कर देता है, सही। तो अगर हम चाहते हैं कि इन रुकावटों को दूर करें तो खुदा ही से हमें मदद तलब करनी होगी कि परवरदिगार हम तेरी इबादत करते हैं तो तुझसे मदद भी चाहते हैं। तो यहाँ पर मदद से मुराद क्या है, तौफीक इबादत भी तुझ ही से चाहते हैं। जब तक तू तौफीक नहीं देगा तब तक हम इबादत नहीं बजा ला सकते, हम मस्जिद में नहीं आ सकते। आप देखते हैं कितनी, मतलब आपने आंखों से देख चुके होंगे कि कई लोग अजान के दौरान मस्जिद की दीवार ही से टेक लगाए हुए खड़े होते हैं लेकिन उन्हें अंदर आने की तौफीक नहीं होती। तो इसके लिए क्या है, खुदा की बारगाह में नुसरत और यारी तलब करना चाहिए, मदद तलब करना चाहिए कि परवरदिगार तू ही हमारी मदद कर, मादी एतबार से भी कि हम बहुत कमज़ोर हैं, मानवी एतबार से भी कि हमारी रूह भी कमज़ोर है। छोटी छोटी सी नफरत को लेकर हम पर्सनल दुश्मनी भी मस्जिद में निकालते हैं।
लिहाजा अगर तूने मदद नहीं किया तो हम इबादतों से महरूम हो जाएंगे। ये कभी हमने इशारा किया था ज़ाहरन किसी मजलिस में, जहाँ तक हमें याद है कि एक आलिम दीन के पास एक आदमी आया, एक मर्द मोमिन, और उसने कहा कि मौलाना आज मैं लास्ट मस्जिद में आया हूँ, इसके बाद मैं कभी मस्जिद में नहीं आऊँगा। कहा क्यों नहीं आओगे? कहा क्या फ़ायदा, मस्जिद तो अल्लाह का घर है लेकिन मस्जिद में भी लोग गीबत कर रहे होते हैं, एक दूसरे की बुराई कर रहे होते हैं, तो क्या फ़ायदा मस्जिद में आने का। कहा ठीक है, तुम मस्जिद में आओ या ना आओ तुम्हारा अपना मरहला है, अपना मसला है, लेकिन एक छोटा सा काम तुम करके बताओ, उसके बाद तुम खुद ही फैसला करना। कहा ठीक है, क्या फैसला करें और क्या मुझे काम करना है? तो आलिम दीन ने कहा एक गिलास पानी ले लो, हथेली में पानी रखो। सही, पानी रखने के बाद जो मस्जिद के चार गोशे हैं, चार किनारे हैं, चारों किनारों को पार करके मेरे पास आ जाओ जहां मैं खड़ा हुआ हूँ। तो एकदम पानी को रखा, जैसे ही उसने गिलास हथेली में रखा तो आलिम दीन ने कहा याद रहे कि एक भी कतरा जमीन पर नहीं गिरना चाहिए। तो बड़ी ही दिक्कत के साथ, बड़े ही मुश्किल से उसने पानी को लिया और बहुत ही एहतियात के साथ आलिम दीन तक पहुंचा। तो एक मर्तबा कहा कि बताओ इस दौरान क्या तुमने लोगों की गीबतों को सुना? कहा नहीं। लोग क्या कर रहे थे, तुमने ये देखा? कहा नहीं, हमने नहीं देखा। कहा क्यों नहीं देखा? इसलिए कि हमारी पूरी तवज्जो पानी पर थी कि गिर ना जाए, है ना। तो फिर आलिम दीन ने कहा पूरी तवज्जो तुम्हें खुदा की तरफ कर देना चाहिए, लोगों से क्या मतलब है? अगर तुम्हारी तवज्जो लोग खुदा की तरफ है तो फिर लोगों की तरफ नहीं होगी। तो बहरहाल हर एतबार से इंसान जब नमाज के लिए आता है तो खुदा की इबादत के साथ साथ खुदा की सही इबादत के लिए खुदावंद आलम से वो नुसरत भी तलब करता है। तो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का मतलब भी यही है कि परवरदिगार मैं आता हूँ तेरी इबादत के लिए, और वो मैं आता भी हूँ तो वो सिर्फ और सिर्फ तेरी तरफ से जो मुझे तौफीक हो रही है उसका ये सिला है कि जो मैं आता हूँ, लिहाजा आइंदा नमाजों के लिए भी मैं तुझ ही से मदद चाहता हूँ। खुदावंद आलम की बारगाह में दुआ है, खुदावंद आलम हमें इतनी तौफीक अता फरमाए कि हम नमाज को वाकई माना और मफाहिम को समझकर बजा लाने की कोशिश कर सकें। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين.